Hey everyone, welcome back to the channel. So in this video, the topic that we are going to start is the money supply. Now those who are new to the channel, let me tell you that before this video, I have made the videos on the topic of money demand. So we have covered all the theories of money demand, various concepts on money demand, and now I'm going to start with the topic of money supply. Now, money supply and money demand, both of them are very, very important variables in the money market. You know, if you want to know the rate of interest or the price levels that are going on, both money demand as well as money supply play a very, very important role. Clear? Now the question comes, who controls money supply? Before actually knowing what is money supply, we need to know who controls the money supply in the economy. So number one, money supply is controlled by the central bank. In India, the central bank is RBI. And the commercial banks also. Now how? We know that central bank has the ability or the power to print the currency. So number one, they can control the money supply by printing currency as and when required. And commercial banks, what do? They create credit. Commercial banks logon se deposit leke loans forward karte hain. So credit ke through money supply create karte hain. We are going to understand this later on that how commercial banks can also influence the money supply. So anyhow, these two, central bank as well as the commercial banks, are the major players in the money market and they control the supply of money. Now let's understand what do we mean by money supply. Money supply is the stock of money with the public circulating in the economy. Now there are two very important words over here. Number one, stock. That means money supply is stock variable. Stock variable, I think all of us know, एक ऐसा variable होता है जिसे at a point of time measure किया जाता है. For example, at this date, what is the amount of money that is circulating in the economy? So it is a stock variable. So it includes currency, notes, deposits and any other form of liquid asset which can be used for exchange, store of value. उसे हम money supply कहते हैं. Second thing is public. Now public क्या होता है? Basically public includes households and businesses. इसमें हम जो मैंने आपको बताया था कि मनी सप्लाई को कंट्रोल कौन करता है, सेंट्रल बैंक. तो जो क्रिएटर्स हैं मनी के, जो मनी को बनाते हैं, प्रोड्यूसर्स हैं मनी के, जिनके पास पावर है करेंसी प्रिंट करने की, उन्हें इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता. सो फॉर एग्जांपल सेंट्रल बैंक एंड गवर्नमेंट को इंक्लूड नहीं किया जाता. सो हेयर द पब्लिक मीन्स हाउस होल्ड्स और बिजनेसिस के पास कितना कैश है या कितना स्टॉक ऑफ मनी है, दैट इज कॉल्ड मनी सप्लाई. नाउ कम्स द मेजर्स ऑफ मनी सप्लाई. किस किस बेसिस पे हम ये डिसाइड करेंगे कि इकोनॉमी में कितना स्टॉक ऑफ मनी है? अलग अलग मेजरमेंट्स होते हैं. दीज मेजरमेंट्स आर ऑन द बेसिस ऑफ लिक्विडिटी. फॉर एग्जांपल जो आपका फर्स्ट मेजर होगा उसमें बहुत ही हाईली लिक्विड मनी जो इजीली ट्रांसफ़र किया जा सकता है उसे काउंट करते हैं. जैसे जैसे भी इंक्रीज द मेजर्स M1, M2, M3, लिक्विडिटी कंपेरेटिवली कम हो जाती है. आई मीन ऑल दोज आर स्टिल लिक्विड एसेट्स बट बेस्ड ऑन द लिक्विडिटी वी हैव डिफरेंट मेजर्स ऑफ मनी, राइट? So RBI has four broad measures of money supply, M0, M1, M2 and M3. Let's understand all of them one by one. First is the M0. ये है बिल्कुल base money, RBI money, high powered money. What is this? This is the actual currency which is printed by the RBI. और कुछ भी इसमें include नहीं होगा, आपकी savings, आपके deposits, bonds वगैरह कुछ भी include नहीं होगा, no matter how liquid they are, doesn't matter. Exactly वो money that has been printed by the RBI, that comes under the M0. इसे high powered money कहते हैं या इसे RBI money भी कहते हैं. So इसमें आता है currency in circulation, actually में कितनी currency circulation में है, deposits with the RBI, यानी हमें पता है कि RBI के पास जो भी reserve होता है banks का वो cash की form में होता है, it cannot be in any other form, तो वो भी include होता है. प्लस आरबीआई ने अगर किसी को क्रेडिट दिया है, फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट को या कमर्शियल बैंक्स को क्रेडिट दिया है इन द फॉर्म ऑफ करेंसी, दैट ऑल विल बी इंक्लूडेड इन M0. दिस इज द फर्स्ट मेजर ऑफ मनी सप्लाई. इट इज कॉल्ड द आरबीआई मनी और द हाई पावर्ड मनी और द बेस मनी और द रिजर्व मनी. ये इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम है. सेकेंड वी हैव M1. M1 हो गया नाउ द कैश द करेंसी विद द पब्लिक, प्लस हम इसमें डिमांड डिपॉजिट्स को ऐड कर देते हैं बिकॉज डिमांड डिपॉजिट्स आर वेरी वेरी लिक्विड, यू कैन ईजिली कन्वर्ट देम इन टू एनी फॉर्म. तो ये हो गया M1. इसे हम नैरो मनी कहते हैं. सो करेंसी प्लस जस्ट द डिमांड डिपॉजिट्स एंड एनी अदर डिपॉजिट्स विच आर हाईली लिक्विड, दे कम अंडर M1, नैरो मनी. देन कम्स M2. M2 हो गया नाउ वी विल इंक्लूड वॉट एवर इज इन M1. M1 जो आ गया वो तो आएगा ही, कंप्लीट लिक्विड जो है.
उसके अलावा इसमें हम सेविंग डिपॉजिट्स विद पोस्ट ऑफिस बैंक्स भी इंक्लूड करते हैं. नाउ जस्ट थिंक इट लाइक दैट, सेविंग डिपॉजिट्स कंपैरेटिवली कम लिक्विड होते हैं. दे आर लिक्विड एसेट्स बट कंपेयर टू डिमांड डिपॉजिट्स दे आर कंपेरेटिवली लेस लिक्विड. सो अगर हम उसको भी इंक्लूड कर रहे हैं, दैट इज़ द थर्ड मेजर ऑफ मनी सप्लाई, दैट इज M2. एंड द लास्ट मेजर इज M3. M3 को हम कहते हैं ब्रॉड मनी. इसमें हम बेसिकली हर फॉर्म ऑफ मनी को इंक्लूड कर रहे हैं, करेंसी, डिमांड डिपॉजिट्स, इसमें टाइम डिपॉजिट्स. नाउ वी ऑल नो टाइम डिपॉजिट्स होते हैं ऐसे डिपॉजिट्स जो हम एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए लॉक कर देते हैं, तो उसको भी M3 में इंक्लूड किया जाता है, एंड एनी अदर सॉर्ट ऑफ डिपॉजिट्स. सो दिस इज कॉल्ड ब्रॉड मनी. दिस इज अगेन अ मेजर ऑफ मनी सप्लाई बाय द RBI. सो नाउ वी ऑल नो दैट RBI के 4 मेजर्स होते हैं मनी सप्लाई के, M0, M1, M2 एंड M3. ऑल द 4 में डिफरेंसेज यही है, एज यू मूव हायर कम लिक्विड एसेट्स को भी इंक्लूड किया जाता है इन द डेफिनेशन ऑफ मनी सप्लाई. यानी कि RBI ये देखेगा कि कितना स्टॉक इकोनॉमी में मनी का है, उसमें हमने कौन कौन सी एसेट्स को इंक्लूड करना है, राइट. सो नाउ जस्ट लेट्स लुक एट अ ग्लांस. दिस इज अ ग्लांस. M0 कम्प्लीटली हाई पावर्ड मनी, रिजर्व मनी, करेंसी इन सर्कुलेशन, नैरोवेस्ट डेफिनेशन है. देन M1 में हम डिमांड डिपॉजिट्स को इंक्लूड कर देते हैं, बिकॉज अगेन वो करेंसी की फॉर्म में नहीं होते हैं, बैंक्स के पास डिपॉजिट्स की फॉर्म में होते हैं, बट दे आर वेरी लिक्विड. देन M2 में हम सेविंग्स डिपॉजिट्स को भी इंक्लूड करते हैं, बिकॉज कंपेयर टू डिमांड डिपॉजिट्स दे आर लेस लिक्विड, बट स्टिल दे कैन ऑल्सो बी यूज लाइक मनी, राइट, दे कैन ईजिली बी ट्रांसफर्ड. सो M2 में सेविंग डिपॉजिट्स भी इंक्लूड होते हैं. एंड M3 इज़ द ब्रॉड मनी. इसमें हम टर्म डिपॉजिट्स यानी कि टाइम डिपॉजिट्स को भी इंक्लूड कर देते हैं, एंड एनी अदर एसेट जिसे हम लिक्विड कह सकते हैं उसे हम M3 में इंक्लूड करते हैं व्हेन वी वांट टू फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ मनी स्टॉक इन द इकोनॉमी. सो दिस इज़ अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट द मनी सप्लाई. आई होप यू अंडरस्टैंड द टॉपिक, आई होप यू लाइक द टॉपिक. इन द नेक्स्ट वीडियो आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन यू द कॉन्सेप्ट्स ऑफ मनी मल्टीप्लायर, जो मैंने आपको बताया कि कमर्शियल बैंक्स क्रेडिट क्रिएट करते हैं. So we are going to understand how do they do that and what is the concept of money multiplier. If you like the video, please give a thumbs up. Do tell me in the comment section how did you like it, and please subscribe to the channel. Thank you so much.